एक दिन तपते रेगिस्तान में बहुत सारे सफेद कबूतर प्यास से तड़प रहे थे। तभी एक हरा तोता वहां आया और कबूतरों की हालत देखकर उनकी मदद करने का फैसला किया। तोता नदी की ओर उड़ा और अपनी बाल्टी में पानी भरकर वापस लाया। रेत में छोटे छोटे तालाब बनाए और उनमें पानी भर दिया। कबूतर खुशी खुशी पानी पीने लगे और उनकी जान बच गई। थोड़े ही समय में वहां पौधे, पेड़ और फूल उग आए और सूखा रेगिस्तान बदलकर हरा भरा जंगल बन गया। तोते के सभी कबूतर और जानवर उस जंगल में खुशी खुशी रहने लगे। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।